الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Today we will discuss disorder of menstrual bleeding. Normal, we have gone through normal menstrual cycle and जो ये normal menstrual cycle का lecture था डॉक्टर निशा ने आपके साथ लिया था. Then we have gone through another menstrual disorder that was amenorrhea and oligomenorrhea, and today we will discuss some other menstrual abnormalities. The learning objectives of today's lecture will be to understand the symptoms and etiology of the abnormal uterine bleeding, describe the terminology of abnormal uterine bleeding, understand the symptoms, investigations and management of hemimenstrual bleeding, appropriate impact of hemimenstrual bleeding on ability to function, and to understand the causes and investigation of dysmenorrhea, understand the action of medication used for menorrhagia and dysmenorrhea. Dysmenorrhea we will discuss later on. Today we will just discuss heavy menstrual bleeding. A menstrual disorder is characterized as any abnormal condition with regards to person's menstrual cycle. There are many different types of menstrual disorders that vary with sign and symptoms, including pain during menstruation, heavy bleeding or absence of menstruation. तो इसमें जो dysmenorrhea है और pain during menstruation that we will discuss later on. And we have gone through absence of menstruation, and today we will discuss only heavy menstrual bleeding. One system that is increasingly recognized is the palm-coin system developed by Figo, in which the mnemonic palm represent virtually objective structural criteria. यानी इसमें आपको कोई structural abnormality या कोई pathology नजर आएगी, ठीक है? So ये mnemonic है, इसमें ये जो words हैं P A L M. P is for polyp. A is for adenomyosis. L is for leiomyoma, and M is for malignancy. So palm coin. इन्होंने एक system, एक mnemonic system बनाया है regarding etiology of the heavy menstrual bleeding. इसमें palm में आ गया polyp, adenomyosis, leiomyoma, and malignancy. और coin में हमारे पास हैं क्या causes हैं? C से है coagulopathy, O से ovulatory disorders, E से endometrial pathology or bleeding of endometrial origin, I से है iatrogenic कोई भी condition, जैसे आपने IUCD insert किया है या आपने कोई इस तरह की tablets ले रही है जिससे इसको irregular heavy bleeding हो रही है, ठीक है? That will be iatrogenic. And not classified causes, N से not classified. Accepted terminology for common abnormal uterine bleeding, heavy menstrual bleeding. पहले इसको कहते थे menorrhagia. Menorrhagia is a bit confusing terminology, और इसको लोग simple language में हम इसकी translation हम इसकी नहीं कर सकते. लेकिन heavy menstrual bleeding you can anybody can understand this word heavy menstrual bleeding. So it has replaced menorrhagia. IMB, intermenstrual bleeding, bleeding between periods, often seen with endometrial and cervical polyp and also endometriosis. Then postcoital bleeding after sex, often associated with cervical abnormality. Then postmenopausal bleeding, menopause में से कहते हैं जब there is cessation of menstruation for 1 year after the age of fertility. ठीक है, तो ये 45 से 50, 52 तक की रेंज में है. So bleeding more than cessation of bleeding for more than 1 year, और इसके बाद अगर bleeding होती है तो हम इसे कहते हैं postmenopausal bleeding. और इसमें ज्यादा 80% में कोई ना कोई pathology होती है, जबकि 20% में सी endometrium हो सकता है, ठीक है? So the causes may be endometrial pathology, vaginal atrophy or cervical polyp. Then bleeding of endometrial origin, this previously हम यूज करते थे डिसफंक्शनल यूट्राइन ब्लीडिंग, डीयूबी इसको हम कहते थे. दिस इज एक्चुअली द डायग्नोसिस बाय एक्सक्लूजन.
आपने बाकी सारी जो इसकी पैथोलॉजी है आपने उसको एक्सक्लूड कर दिया है और आपको कोई एबनॉर्मेलिटी नजर नहीं आ रही। आपने एंडोमेट्रियल बायोप्सी भी की है, उसमें भी कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है। आपने पेल्विक अल्ट्रासाउंड भी किया है, कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी नहीं है। जब कोई कॉज ना हो तो हम कहते हैं कि दिस ब्लीडिंग इज, दिस हैवी ब्लीडिंग इज ड्यू टू एंडोमेट्रियल ओरिजिन। So what is heavy menstrual bleeding? Heavy menstrual bleeding is defined as blood loss of greater than 80 ml per period. So this 80 ml हम इसको count नहीं कर सकते कि हम किस तरह कहेंगे कि इसको 80 ml blood ये lose कर रही है एक cycle में, ठीक है? तो कैसे हम clinically इसको evaluate करेंगे? By history taking, एक के लिए कि अगर आप patient से देंगे कितने number of pads वो use करती है दिन में, या जो है उसको कहीं हिस्ट्री ऑफ पैसेज ऑफ क्लॉट्स तो नहीं है, क्योंकि हिस्ट्री ऑफ पैसेज ऑफ क्लॉट्स शो करता है हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग। नॉर्मली जो है यूट्राइन ब्लीडिंग में क्लॉटिंग नहीं होती, बट इफ द ब्लीडिंग इज हैवी तो इसमें जो प्लाज्मिनोजन सिस्टम होता है यूट्राइन कैविटी का वो बहुत एक्टिव होता है। अगर ब्लीडिंग बहुत ज्यादा एक्सेसिव हो तो वो उस प्लाज्मिनोजन सिस्टम को कवर कर लेता है, ओवर कर लेता है और जो है ब्लीडिंग क्लॉट्स बनने शुरू हो जाते हैं। तो अगर किसी को हिस्ट्री ऑफ पैसेज ऑफ क्लॉट्स हो तो उसका मतलब है कि वो हैवी ब्लीड कर रही है, या अगर क्लिनिकली वो पेशेंट एनीमिक है तो इसका मतलब है कि वो हैवी। कभी कभी पेशेंट्स आपको बताते हैं कि हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग लॉस है और ब्लड लॉस है और 7 to 8 or 12 पेड्स पर डे यूज करती है, लेकिन वो ये बड़ा ऑब्जेक्टिव किस्म की का सिम्टम है, क्योंकि पेशेंट हो सकता है कि पेशेंट जिसको ज्यादा परसीव कर रही है कि ये मुझे मेनोरेजिया या हैवी लॉस है और एक्चुअली वो इतना लॉस नहीं होता। कुछ लोग जो है जस्ट एक स्टेन लगता है और पेड को डिस्कार्ड कर देते हैं, तो ये परसेप्शन पे डिपेंड करता है कि पेशेंट की परसेप्शन क्या है, ठीक है? तो क्लिनिकली आपने उसको असेस करना है। इफ शी इज नॉट क्लिनिकली एनीमिक एंड इफ देयर इज नो हिस्ट्री ऑफ पैसेज ऑफ क्लॉट्स और पेशेंट आपको हिस्ट्री देती है कि मुझे हैवी है, तो जस्ट रीअश्योर इट विल बी एनफ, देयर इज नो नीड ऑफ एनी ट्रीटमेंट। What is the incidence of this heavy menstrual bleeding? A woman of reproductive age, 20 to 30% will suffer from heavy menstrual bleeding. Causes क्या हो सकती हैं? Causes हमने जिस तरह अभी etiology में मैंने palm coin आपको बताया है, palm से क्या बनता है? Palm से structurally जो abnormalities होती हैं, जैसे polyp है या ल्यूमायोमा है या एडिनोमायोसिस है या मेलिग्नेंसी है, तो उसमें ये चार कॉजेस जो है स्ट्रक्चरली में आ जाती हैं, बाकी नॉन स्ट्रक्चरल में हमारे पास डिफरेंट कॉजेस हैं, ठीक है? फाइब्रॉइड्स, 30% ऑफ द हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग इज एसोसिएटेड विद फाइब्रॉइड। जितनी भी हमारे पास फाइब्रॉइड इज अ ल्यूमायोमा इज अ बेनाइन ट्यूमर ऑफ द यूट्रस एंड इट इज एस्ट्रोजन डिपेंडेंट एंड यूजुअली अकर इन younger age. So this fibroids, all patients which present to you with heavy menstrual bleeding in OPD, 30% will have fibroids. Then adenomyosis, any patient with adenomyosis, agar aap percentage le lein, to 70% of the women who have acute adenomyosis, they will present to you with abnormal uterine bleeding or heavy menstrual bleeding. Then endometrial polyp और कोगुलेशन डिसऑर्डर। कोगुलेशन डिसऑर्डर में मोस्ट कॉमन इज वॉन विलिब्रांड डिजीज, और इसमें यूजुअली ये जो वॉन विलिब्रांड डिजीज है या कोगुलेशन डिसऑर्डर होते हैं, ये यूजुअली जो है अगर आप हिस्ट्री में लेंगे तो इनका ऑनसेट ऑफ मेनार्की हैवी ब्लीडिंग से होती है, ठीक है? तो अगर एक यंग लड़की आपको हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग के साथ आती है तो आपने उसकी कोगुलेशन प्रोफाइल भी करना है, एंड यू हैव टू लुक फॉर signs of hemorrhages, subcutaneous hemorrhages like bruises or petechiae hemorrhages on the skin. Then pelvic inflammatory disease, thyroid disorders, drug therapy, for example warfarin, intrauterine devices, ये जो होते हैं copper tea causes heavy bleeding during menses, और कभी-कभी irregular bleeding in between cycles भी ब्लीडिंग हो सकती है। सो दिस इज ए हाइड्रोजेनिक फॉर्म ऑफ हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग।
then endometrial or cervical carcinoma. Carcinoma को आपने हमेशा end पे रखना है क्योंकि ये बाकी जो है ये causes common है. Carcinoma आपने end पे रखना है क्योंकि ये common नहीं है. मैनेजमेंट कैसे करेंगे? हमारी मैनेजमेंट हमेशा कहां से शुरू होती है? हिस्ट्री एंड एग्जामिनेशन. तो हिस्ट्री में क्या करेंगे आप? अभी मैंने आपको बताया वर्टेकिंग हिस्ट्री. इट इज इम्पोर्टेंट टू आस्क अबाउट हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग स्टार्टेड एट मेनार्की. अगर मेनार्की में उसको हैवी ब्लीडिंग स्टार्ट होती है तो आपने उसको कबुलापति के लिए भी देखना है. एंड रेगुलरिटी ऑफ द साइकिल. अगर रेगुलरिटी ऑफ द साइकिल आपने पूछना है क्योंकि अगर साइकिल इरेगुलर है तो किन किन कंडीशन में इरेगुलर हो सकता है? एट प्यूबर्टी ड्यू टू नॉन मेच्योरिटी ऑफ द हाइपोथैलेमस. प्यूबर्टी में ज्यादा एंड ओव्यूलेटरी साइकिल्स होते हैं तो वो इरेगुलर होते हैं. ठीक है. सो रेगुलरिटी ऑफ द साइकिल आपने हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग के साथ लेना है. और एंड ओव्यूलेटरी किस किस कंडीशन में होती है? पेरीमेनोपॉजल एज में होती है ड्यू टू डिक्रीज नंबर ऑफ ओवास. और प्यूबर्टी पे होती है ड्यू टू इमेच्योरिटी ऑफ द हाइपोथैलेमस. तो आपने रेगुलरिटी भी देखना. और इसके अलावा और किसमें एनोवुलेशन होती है? पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज में. उसमें भी ओवुलेशन प्रॉपर नहीं होती तो साइकिल इरेगुलर होता है. एग्जामिनेशन पे क्या देखना है? सी फॉर साइंस ऑफ एनीमिया. अगर आपको हिस्ट्री दे रही हैवी लॉस की तो उसको एनीमिया होना चाहिए. तो यू हैव टू लुक फॉर साइंस ऑफ एनीमिया. इसके अलावा कोगुलोपैथी के लिए मैंने आपसे कहा आप उसकी पर्टिकुलर हेमरेजेस या ब्रूजेस ऑन बॉडी देख सकते हैं. देन ऑन एब्डोमिनल एग्जामिनेशन यू हैव टू पल्पेट फॉर मास अराइजिंग फ्रॉम द पेल्विस. देन पेशेंट्स विद इररेगुलर ब्लीडिंग और इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग और पोस्टपार्टम ब्लीडिंग यू हैव टू डू हर पर्सपेक्टिव एग्जामिनेशन. हमने जब शुरू में फर्स्ट चैप्टर व्हेन वी वाज गो थ्रू द व्हेन वी वर गोइंग थ्रू द फर्स्ट चैप्टर वी हैव डिस्कस्ड How to examine a patient, how to take a proper history. तो आपने history उसी तरह लेनी है जिस तरह हमने शुरू में discuss किया था. Examination में भी हमने कहा था कि perspeculum examination हम किस तरह देखते हैं, किस तरह दो हमारे पास speculum होते हैं, cuspos होता है और दूसरा sims होता है. ठीक है. तो perspeculum examination आपने किस तरह करनी है ये हम पढ़ चुके हैं. यहाँ पर हमने देखने की perspeculum examination हम क्यों कर रहे हैं. क्यों कर रहे हैं? To visualize for polyp, any polyp arising from the cervix. और एंडोमेट्रियम, sometimes एंडोमेट्रियम से arise करता है, वह hang out करता है through the cervix. और कार्सिनोमा आपको विजुलाइज, आप सर्विस को विजुलाइज करेंगे. एंग्री लुकिंग सर्विस तो नहीं है, उस पर कोई ग्रोथ तो नहीं है, कोई फगेटिंग या कोई अल्सरेटिव लिजन तो नहीं है सर्विस के ऊपर. फिर आप उससे स्वाब्स ले सकते हैं, एंडोसर्वाइकल स्वाब ले सकते हैं और हाइवेजाइनल स्वाब ले सकते हैं. एंड पैप स्मेयर इफ इट इज ड्यू. अगर उसका पैप स्मेयर पिछले दो तीन सालों में नहीं हुआ और वो ड्यू है तो यू कैन टेक पैप स्मेयर. फर्दर मैनेजमेंट में हिस्ट्री टेकिंग और एग्जामिनेशन के बाद क्या होते हैं? इन्वेस्टिगेशंस. तो इन्वेस्टिगेशन में सबसे पहले फुल ब्लड काउंट तो आपने हर किसी का करना है. ठीक है. फुल ब्लड काउंट आपने हर किसी का देखना है. उसमें आपने क्या क्या देखना है? हीमोग्लोबिन लेवल देखना है, आरबीसी की आपने वो देखना है, साइज देखना है, माइक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया होगा इनको, और आपने अगर कोई इनको प्लेटलेट डिफिशेंसी है उसकी वजह से ब्लीडिंग ज्यादा हो रही है तो आपने प्लेटलेट काउंट भी देखना है. देन कोगुलेशन स्क्रीन आपने हिस्ट्री पे, हिस्ट्री में कोगुलोपैथी की क्या हिस्ट्री होगी? मैंने आपको बताया मेनार्की पे हैवी ब्लीडिंग हो सकती है. इसके अलावा अगर उसको कोई सर्जरी हुई है पेशेंट की या कोई टूथ एक्सट्रैक्शन में उसको हैवी ब्लीडिंग हुई है या एनी इजीली ब्रूज और ब्लीडिंग वुंड अगर कोई कट लग जाए तो उसे प्रोलॉन्ग ब्लीडिंग होगी तो क्या होगा ऐसे पेशेंट्स का. या अगर फैमिली हिस्ट्री में कोई कोगुलोपैथी की हिस्ट्री है पॉजिटिव देन यू हैव टू स्क्रीन हर फॉर कोगुलेशन डिफेक्ट. पेल्विक अल्ट्रासाउंड हर एक कभी नहीं करना. कहाँ करना है? वेयर यू आर सस्पेक्टिंग स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी और वेयर यू आर सस्पेक्टिंग हिस्टोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी. तो हिस्टोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी में यू हैव टू सी फॉर एंडोमेट्रियल थिकनेस. अगर आपने पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग का की पेशेंट को देखना है या अगर आपने देखना है कि कोई 45 इयर्स के बाद कोई पेशेंट है और उसको हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हो रही है तो उसमें हम अल्ट्रासाउंड पे एंडोमेट्रियल थिकनेस देखते हैं. देन हाई वेजाइनल स्वाब एंड एंडोसर्वाइकल स्वाब आप लेते हैं. इफ द कॉज ऑफ हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग इज यू आर सस्पेक्टिंग पीआईडी पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज. अगर आपको कोई वेजाइनल डिस्चार्ज एग्जामिनेशन पे नजर आता है
you can take swab. Then endometrial biopsy हम किस किस में करेंगे ये भी आप आगे आएगा ठीक है. थायराइड फंक्शन टेस्ट उसमें करेंगे अगर आपको कोई बजाय स्टिग्मेटा नजर आता है थायराइड फंक्शन डिसऑर्डर का then you have to take then you have to send her blood for TFTs. Then outpatient hysteroscopy diagnostic you can do. अच्छा इन्वेस्टिगेशन में रोल ऑफ एंडोमेट्रियल बायोप्सी इन एचएनबी क्या क्या होगा कब कब आप एंडोमेट्रियल बायोप्सी लेंगे. एन एंडोमेट्रियल बायोप्सी और आउटपेशेंट हिस्टेरोस्कोपी इज इंडिकेटेड इफ देयर इज नंबर वन पोस्टमेनोपॉजल ब्लीडिंग एंड एंडोमेट्रियल थिकनेस ऑन अल्ट्रासाउंड ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड स्कैन इज मोर देन 4 मिलीमीटर. पहले जब हम जिस वक्त हम पढ़ रहे थे तो उस वक्त ये 5 मिलीमीटर था अब ये मजीद रिड्यूस होके 4 मिलीमीटर हो गया. सो इफ द लेडी इज पोस्टमेनोपॉजल एंड शी इज हैविंग पोस्टमेनोपॉजल ब्लीडिंग पोस्टमेनोपॉजल में फिर ब्लीडिंग नहीं होती ठीक है. इफ देयर इज एनी ब्लीडिंग आफ्टर मेनोपॉज दैट शुड बी इन्वेस्टिगेटेड. सो हमने पोस्टमेनोपॉजल लेडी का ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड स्कैन करना है पहले अगर वो 4 मिलीमीटर से ज्यादा है देन वी हैव टू टेक हर एंडोमेट्रियल बायोप्सी. Then heavy menstrual bleeding if it occurs over 45 years of age. Heavy menstrual bleeding associated with intermenstrual bleeding. अगर 45 years से ज्यादा है उसमें आपने endometrial biopsy या sampling करनी ही करनी है ठीक है. लेकिन young में less than 45 years of age अगर heavy menstrual bleeding के साथ साथ intermenstrual bleeding भी हो रही है then you have to take endometrial biopsy. Next is if you are giving them medical treatment and if it fails, then you have to take endometrial biopsy. And prior to ablative techniques, अगर हम endometrium को ablation कर रहे हैं, endometrium को destroy कर रहे हैं, या artificial Escherichia syndrome बना रहे हैं to stop this heavy loss of blood, then prior to endometrial ablation you have to take to rule out endometrial pathology, especially to rule out endometrial CA. अगर कोई underlying CA है और आपने उसमें endometrial ablation कर ली तो you have hide the basic pathology behind that menstrual bleed. अगर आपने उससे biopsy नहीं ली और आपने उसमें endometrial ablate कर दिया then she will present to you later on with invasive carcinoma. ट्रीटमेंट में whenever you select a treatment, again हम आपको बताएंगे what is informed consent. हम इसकी डिटेल्स में जाएंगे लेकिन फिलहाल यहाँ पर आपको मैं बता रही हूँ. When selecting appropriate treatment for patient, it is important to consider and discuss क्या क्या डिस्कस करेंगे और क्या क्या कंसिडर करेंगे. The patient's preference of treatment. पेशेंट क्या चाहता है वो सिर्फ अपने साइकिल को रेगुलेट करना चाहता है या वो चाहता है कि नहीं भाई बस आप मेरा मुझे साइकिल्स कबूल नहीं है आप इसको बिल्कुल ही खत्म कर दें. कुछ लोग कहेंगे बस डॉक्टर साहब आप मेरी स्टेक्टमी कर दें ठीक है. कुछ कहेंगे कि नहीं आप सिर्फ मेंसेस को स्टॉप कर दें और कुछ कहेंगे कि नहीं आप अगर कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटी है फॉर एग्जांपल शी इज हैविंग फाइब्रॉइड एंड शी इज हैविंग हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग विद दैट फाइब्रॉइड शी विल से दैट आपको पता है अभी मैंने आपको बताया कि फाइब्रॉइड जो है इट्स अ डिजीज ऑफ अ यंग फीमेल राइट. सो वो शी वॉन्ट्स टू कंसीव अगेन एंड शी वॉन्ट्स टू कंप्लीट हर फैमिली राइट. सो वो क्या कहेगी वो कहेगी आप मेरे यूट्रस को कंजर्व करो. तो जो पेशेंट की विल है आप पेशेंट की विल के अगेंस्ट नहीं जा सकते. सो द पेशेंट्स प्रेफरेंस ऑफ ट्रीटमेंट उसकी वो क्या प्रेफर कर रही है देन रिस्क एंड बेनिफिट्स ऑफ ईच ऑप्शन. फॉर एग्जांपल आपने उसको दो ऑप्शन दिए हैं कि हम आपके हिस्टेरेक्टमी भी कर सकते हैं हम आपके एंडोमेट्रियल एब्लेशन भी कर सकते हैं राइट. सो यू हैव टू काउंसिल देम रिगार्डिंग द रिस्क एंड बेनिफिट्स ऑफ ईच ऑप्शन इंक्लूडिंग नो ऑप्शन कि आपने कुछ भी नहीं करना आप एंडोमेट्रियल एब्लेशन भी नहीं कर रहे और आप हिस्टेरेक्टमी भी नहीं कर रहे उसके क्या फायदे और रिस्क होंगे और अगर आप उसको एंडोमेट्रियल एब्लेशन कर रहे हैं तो उसके क्या रिस्क और बेनिफिट्स होंगे या आप उसकी हिस्टेरेक्टमी कर रहे हैं तो उसके क्या रिस्क और बेनिफिट्स होंगे. सो यू हैव टू काउंसिल देम प्रॉपरली रिगार्डिंग ईच ऑप्शन देयर रिस्क एंड इट्स बेनिफिट्स. देन कंट्रासेप्टिव रिक्वायरमेंट्स वो कंट्रासेप्शन चाहती है कि नहीं फैमिली कंप्लीट है कि नहीं अभी हमने डिस्कस कर लिया है. करंट कंट्रासेप्शन वो कोई यूज तो नहीं कर रही
ये था कि उस वो करंट कंट्रासेप्शन यूज कर रही है, द कॉज इज जस्ट इंट्राउटराइन कंट्रासेप्टिव डिवाइस, तो आप उससे हिस्ट्री में कंट्रासेप्शन तो आप उससे जरूर पूछेंगे, या अगर ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स ले रही है एंड शी इज टेकिंग इट इररेगुलरली शी विल हैव इररेगुलर ब्लीडिंग, राइट। सो कंट्रासेप्शन की आपने हिस्ट्री लेनी है, पास्ट मेडिकल हिस्ट्री में उसकी कोई इस तरह की डिजीज तो नहीं है, फॉर एग्जांपल शी इज टेकिंग वारफरिन फॉर सम कार्डियक प्रॉब्लम, राइट। सो पास्ट मेडिकल हिस्ट्री और सर्जिकल हिस्ट्री दोनों इंपॉर्टेंट है, एंड एनी कॉन्ट्राइंडिकेशन टू मेडिकल थेरेपी फॉर एचएनवी, कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन तो नहीं है कि हम जो मेडिकल ट्रीटमेंट हम दे रहे हैं उसकी कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन तो नहीं है पेशेंट में। जैसे एक पेशेंट को फॉर एग्जांपल शी इज हैविंग गैस्ट्रिक पेन एंड शी इज हैविंग दिस स्टमक अल्सर्स, तो आप उसको नॉन स्टेरॉइड एंटी इंफ्लेमेटरी टेबलेट्स अगर दे रहे हैं तो वो तो उसकी कंडीशन को एग्रीवेट कर देगा, राइट। या अगर वो फॉर एग्जाम्पल देर इज हिस्ट्री ऑफ ब्रेस्ट कार्सिनोमा इन फैमिली, और फॉर एग्जाम्पल शी हैड प्रीवियस हिस्ट्री ऑफ थ्रोम्बोसिस, और आप उसको कंबाइन ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स दे रहे हैं, तो यू आर पुटिंग हर टू मोर रिस्क रादर देन बेनिफिट्स, राइट। सो एनी आप देखें कि कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन तो नहीं है मेडिकल थेरेपी की, अगर कॉन्ट्राइंडिकेशन है तो आप उसके मुताबिक उसको ट्रीट करेंगे। देन सुटेबिलिटी फॉर एनेस्थेटिक, अगर आपने कोई सर्जिकल उसकी ट्रीटमेंट करनी है, कोई ऑप्शन देना है उसको, वो इज शी फिट फॉर सर्जरी, क्या उसकी एज इस तरह है कि वो, या उसकी सेहत इस तरह है कि वो सर्जरी को अफोर्ड कर सकती है या नहीं, तो आपने ये चीज भी देखनी है रिगार्डिंग मैनेजमेंट, रिगार्डिंग सर्जिकल मैनेजमेंट ऑफ इंडिकेशन। देन प्रीवियस सर्जिकल हिस्ट्री ऑन यूट्रस, प्रीवियस कोई हिस्ट्री तो यूट्रस पे कोई सर्जरी तो नहीं हुई, अगर यूट्रस पे कोई सर्जरी हुई है प्रीवियसली देन consider or think that she may be having a difficult surgery rather than easy hysterectomy. Now this is a management plan. ये थोड़ा सा तस्वीर इसमें लेनी जरा मुझे मुश्किल आ रही थी, आपको शायद इतना क्लियर नजर ना आए, लेकिन अगर आप गौर से देखें तो आपको नजर आएगा, राइट। So women presenting with having menstrual bleeding, ठीक है, history and examination take full blood count, आपने full blood count तो हर patient का करना है, history and examination आपने proper history structure history आपने लेनी है, gynecological और examination आपने उसी तरह करनी है जिस तरह patient आपको history दे, history के मुताबिक आपने उसको examine करना है, right? So, आपने हिस्ट्री ले ली, एग्जामिनेशन कर लिया, फुल ब्लड काउंट ले लिया, इसके बाद आप इसको दो में डिवाइड करें, इधर यू आर सस्पेक्टिंग अ स्ट्रक्चरल और हिस्टोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी, आप कोई सस्पेक्ट कर रहे हैं कि इसमें पॉसिबिलिटी है कि इसको कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी, स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी कब होगी जब उसको हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लड लॉस होगा, हिस्टोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी कब आप सस्पेक्ट करेंगे, अगर एज 45 से ज्यादा है या पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग है या इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग है, ठीक है, तो आप सस्पेक्ट करते हो कि इसको कोई एंडोमेट्रियल हिस्टोलॉजिकल पैथोलॉजी इसकी हो सकती है, ठीक है। आपने देखा कि पॉसिबिलिटी कोई ऐसी चीज स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी या हिस्टोलॉजिकल पॉसिबिलिटी के कोई कोई हिस्टोलॉजिकल पॉसिबिलिटी नहीं है, नॉर्मल हिस्टोलॉजी की वो नहीं है, पॉसिबिलिटी नहीं है, या स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी की पॉसिबिलिटी नहीं है, देन व्हाट विल यू डू, यू विल गिव फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट, अगर एक मेडिकल ट्रीटमेंट फेल होती है, फॉर एग्जांपल आपने मेडिकल ट्रीटमेंट उसको दे दी, मेफेनिमिक एसिड दे दिया या कोई एनसेड दे दिया और वो फेल हो गया, तो आप उसके साथ थोड़ी सी कुछ और भी ऐड कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, इसके साथ ट्रेनेक्सिमिक एसिड ऐड कर सकते हैं, या इसके साथ आप कोई हार्मोन्स प्रोजेस्टेरोन या कंबाइंड ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं इस तरह स्ट्रक्चरल और हिस्टोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी की पॉसिबिलिटीज हैं तो हम क्या करेंगे, हमने पहले कहा था कि उसका हम पेल्विक अल्ट्रासाउंड भी करेंगे और इसकी हम हिस्टेरोस्कोपी भी करेंगे, हिस्टेरोस्कोपी आउटपेशेंट हिस्टेरोस्कोपी हम कर सकते हैं टू सी फॉर, एक तो डायग्नोस्टिक आप करेंगे, एंडोमेट्रियम को देखेंगे कोई पॉलिप तो आपको नजर नहीं आ रहा या कोई और इस तरह की एबनॉर्मल लेजन तो आपको एंडोमेट्रियल कैविटी में नजर नहीं आई, और अगर आपको कोई लेजन नजर आती है तो आप उससे बायोप्सी भी आउटपेशेंट में ले सकते हैं। सो पेल्विक अल्ट्रासाउंड करेंगे एंड हिस्टेरोस्कोपी, राइट। अब इसमें दो आ जाएंगे, एक ये है कंसिडर एंडोमेट्रियल बायोप्सी फॉर परसिस्टेंट, कंसिडर एंडोमेट्रियल बायोप्सी फॉर परसिस्टेंट इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग
In women for more than 45 years of age with treatment failure or ineffective treatment. ठीक है? In women more than 45 years of age with treatment failure or ineffective treatment. So इन तीन लोग जैसे आपने अभी पहले बताया था कि किस किस में endometrial biopsy करेंगे. तो ये वही चीज इसमें लिखी हुई है. अगर एज 45 से ज्यादा है, अगर postmenopausal है, अगर intermenstrual bleeding हो रही है या आपने कोई treatment दी है और उसका failure हो गया, then consider endometrial pathology, right? So you have to take then biopsy. अच्छा, no abnormality हमने ये कर लिया, pelvic ultrasound कर लिया और hysteroscopy कर ली. pelvic ultrasound पे हमें कोई खास abnormality नजर नहीं आई, और अगर नजर आई भी है तो it was just a small fibroid less than 3 centimeter. अगर less than 3 centimeter fibroid है और कोई खास बड़ी pathology नहीं है, fibroid भी इतना बड़ा नहीं है, then what will you do? क्या करना है? Provide information to women and discuss different treatment options. ठीक है? अब इसमें क्या तीन options different आएंगे, आप उसके मुताबिक इसको देखेंगे. अगर severe impact on quality of life है और fibroid more than 3 centimeter है, तो हम क्या करेंगे इसमें? यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन कर सकते हैं. ठीक है? मायोमेक्टमी कर सकते हैं कि फाइब्रॉइड को हम रिमूव करें, और हिस्टेरेक्टमी कर सकते हैं. लेकिन हम किन किन कंडीशन में, अगर वो फॉर एग्जांपल वो पेशेंट यंग है और वो चाहती है कि उसका यूट्रस कंजर्व रहे, तो हम उसके दो ऑप्शन हमारे पास रह गए, या तो मायोमेक्टमी करें या इसका यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन करें. ठीक है? लेकिन अगर उसकी फैमिली कंप्लीट है और वो चाहती है कि नहीं, मैं यूट्रस कंजर्व करना नहीं चाहती, मेरी फैमिली कंप्लीट है, देन वी कैन गो फॉर हिस्टेरेक्टमी. ठीक है? और अगर वो कहती है कि नहीं, मैंने हिस्टेरेक्टमी करनी है और फैमिली मेरी कंप्लीट है, देन यू कैन गो फॉर हिस्टेरेक्टमी. अगर फाइब्रॉइड लेस देन 3 सेंटीमीटर है और यूट्रस अदरवाइज नॉर्मल है और वो यूट्रस को कंजर्व करना चाहती है और जो है फैमिली की कोई डिजायर नहीं है. ठीक है? फैमिली की डिजायर नहीं है बट यूट्रस को कंजर्व करना चाहती है और फाइब्रॉइड जो है दैट इज लेस देन 3 सेंटीमीटर, तो आप उसकी एंडोमेट्रियल एब्लेशन कर सकते हैं. सो दिस इज हाउ यू विल, दिस इज योर मैनेजमेंट प्लान. नाउ मैनेजमेंट में क्या क्या चीजें हैं? दो किस्म की मैनेजमेंट है इसकी, मेडिकल ट्रीटमेंट है और सर्जिकल ट्रीटमेंट है. मेडिकल ट्रीटमेंट में हमारे पास दो टाइप की मेडिसिन है, एक हार्मोनल है और एक नॉन हार्मोनल. नॉन हार्मोनल में हमारे पास फिर दो चीजें हैं, एक एनसेड्स हैं जो कि ब्लड लॉस को तकरीबन 30% रिड्यूस कर देता है, और एक ट्रेनिक्जेमिक एसिड है. ठीक है? एनसेड्स में आपके पास सारी चीजें आती हैं, मेफेनिमिक एसिड भी आ सकता है, आइबुप्रोफेन भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, क्या कहते हैं, पाइरोक्सिकेम भी आ सकता है. ठीक है? जितने भी एनसेड्स हैं यू कैन यूज इट. ठीक है? और उसमें जो है ब्लड लॉस, इट रिड्यूसेस ब्लड लॉस अप टू 30%. Tranexamic acid will reduce blood loss up to 50%. आप इन दोनों की combination भी दे सकते हैं. ठीक है? और it will totally reduce blood loss about 80%, right? और इसके बाद hormonal में हमारे पास तीन किस्म की different चीजें आती हैं. आप direct hormones दे सकते हैं, direct estradiol दे सकते हैं, या आप usually जो ये endovulatory abnormalities होती हैं या PCOs और प्यूबर्टी पे और पेरीमेनोपॉजल एज में जो एनोविलेटरी साइकल्स होते हैं,
उसमें क्योंकि प्रोजेस्टेरॉन डेफिशिएंट होता है, इसलिए हम ज्यादा इनमें प्रोजेस्टेरॉन देते हैं, ठीक है, हार्मोनल में। सो नारेजेस्टेरॉन हम इसको दे सकते हैं, साइक्लिकली भी दे सकते हैं, आफ्टर 15 डेज भी दे सकते हैं, 15 डेज फॉर 2 वीक्स, और साइक्लिकली फ्रॉम सेकंड डे ऑफ द मेंसेस अप टू 21 डेज। तो आप 21 डेज तक भी दे सकते हैं और 15 डेज तक भी दे सकते हैं। और एलएनजी इंट्रायूटराइन सिस्टम यूज कर सकते हैं जिसमें लियोनार्जेस्टेरॉन अप्लाइड होता है इंट्रायूटराइन सिस्टम के साथ, एंड यू इंसर्ट इट फॉर दिस डाउन रेगुलेटरी ऑफ द पिट्यूटरी। सो पिट्यूटरी डाउन रेगुलेट होगा तो क्या होगा, FSH वहां से रिलीज नहीं होगा, तो FSH रिलीज नहीं होगा तो ओवरी के हार्मोन ओवेरियन हार्मोन्स रिलीज नहीं होंगे, और आप समझे कि आइट्रोजेनिक आप मेनोपॉज क्रिएट कर देंगे। लेकिन GnRH एनालॉग है तो ये एक्सपेंसिव होते हैं, दूसरे अगर आप इसको प्रोलॉन्ग टाइम के लिए नहीं दे सकते, नॉट मोर देन 3 या 4 मंथ्स। But yes, if you are preparing your patient for surgery, for example, if she is having big fibroid, this GnRH will reduce the size of the fibroid. And you cannot give it for more than 3 or 4 months because it causes severe osteoporosis, or aapki young ladki ko postmenopausal kar dega, usko sare postmenopausal side effects shuru ho jayenge, theek hai? So you can use this just for short period of time, and it is available in 1 monthly depot form of injections. Then surgical management ko aap, you can divide it into 2 minimal invasive surgery. Minimal invasive surgery mein hysteroscopic surgeries or laparoscopic surgeries aati hain. Laparoscopic mein, hysteroscopic mein aap kar sakte hain endometrial ablation kar sakte hain, ya agar chota sa फाइब्रॉइड है सब मिकोजल फाइब्रॉइड कॉजिंग हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग, लाइक इफ इट इज 3 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर, देन यू कैन रिमूव इट बाय अ हिस्टेरोस्कोप। लेप्रोस्कोपिकली यू कैन डू डायरेक्ट लेप्रोस्कोपिकली टीएच, और यू कैन डू लेप्रोस्कोपिक असिस्टेड वजाइनल हिस्टेरेक्टॉमी, और लेप्रोस्कोपिक असिस्टेड लेप्रोस्कोपिक टीएच और लेप्रोस्कोपिक असिस्टेड वजाइनल हिस्टेरेक्टॉमी, राइट। In case of big fibroids, you can use uterine artery embolization, and it will reduce the size of the fibroid, and similarly it will reduce the menstrual blood loss. Endometrial ablation different तरीकों से, first generation अब नहीं होता, पहले करते थे transcervical endometrial resection करते थे और roller ball से करते थे, वो जो first generation टेक्निक्स हैं वो अब नहीं है, वो ऑब्सोलीट हो चुकी हैं, और आजकल जो है इंपेडेंस कंट्रोल, थर्मल यूट्राइन बैलून थेरेपी और माइक्रोवेव एंडोमेट्रियल इन्वेजन, ये 3 अभी हमारे पास हैं जो कि हायर सेंटर्स में टर्शियरी सेंटर्स में होते हैं। हमारे पास इस वक्त अवेलेबल स्वाभि में सिर्फ डायग्नोस्टिक हिस्टेरोस्कोप है, अभी हमारे पास थेरेप्यूटिक हिस्टेरोस्कोप नहीं आया जो कि हमने अभी डिमांड की। Then invasive surgery में या radical surgery आप करें तो उसमें myomectomy आएगा, invasive open abdominal surgery, अगर big fibroids है, then you have to open the abdomen and to remove the fibroids, large fibroids, and hysterectomy. But whenever you are going for big fibroid removal, always take consent for hysterectomy. Sometimes there is so heavy bleeding that you cannot stop it until and unless you do hysterectomy. और कभी इतने बड़े फाइब्रॉइड्स हैं कि पीछे आपके पास यूट्रस कुछ काम कर रहता नहीं है, ठीक है, और यू मे डैमेज द फिलोपियन ट्यूब्स एंड यू मे डैमेज द होल ऑफ द यूट्रस। हमने इतने बड़े फाइब्रॉइड्स हैं कि जब हमने उनको रिमूव किया है तो पीछे कुछ भी नहीं बचा। व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द यूट्रस? फंक्शन ऑफ द यूट्रस इज टू कीप द बेबी लाइक इंक्यूबेटर, राइट। सो अगर हमने इंक्यूबेटर को सारा तोड़ फोड़ दिया है, वो बच्चे को कीप ही ना कर सके, तो ऐसे यूट्रस का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। सो ऑलवेज गो फॉर टेक अ कंसेंट फॉर हिस्टेरेक्टॉमी व्हेनेवर यू शिफ्ट योर पेशेंट फॉर अ बिग टू रिमूव अ बिग फाइब्रॉइड।
Hysterectomy is the last option. It may be abdominal or vaginal. Vaginal किसमें करेंगे? If there is associated prolapse with the genital prolapse अगर है तो फिर आपने vaginal को opt करना है. And if the size of the uterus is not big then 12 weeks of gestation. अगर बड़ा सर यूट्रस है उसमें फाइब्रॉइड है you will not go for vaginal hysterectomy, right? और abdominal hysterectomy भी हम कर सकते हैं अगर prolapse नहीं. रेफरेंसेस में मैंने आपको लिखा है गायनेकोलॉजी बाय टेन टीचर 20th एडिशन, ठीक है. लेकिन इसमें ये जो एक मैनेजमेंट वाला वो था पोर्शन या दिस वन थोड़ा सा ये आपको डिम नजर आ रहा है, ये आपको ड्यूहर्स से मिलेगा, ड्यूहर्स 9th एडिशन, राइट. सो यू हैव टू सी फॉर यू कैन सी दिस ऑन नेट और यू कैन सी दिस इन बुक. बुक्स आपके अवेलेबल होती हैं लाइब्रेरी में भी और आपको भी अपने पास रखना चाहिए ड्यूहर्स्ट का लेटेस्ट एडिशन. जिसने आगे गायनी में जाना है और अपने इंटरेस्ट के लिए आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं. वैसे ये एक जो ये वाला चीज़ है ये आपकी बुक में नहीं है तो आप इसको ड्यूहर्स्ट से नेट से देखें, बेशक ये आपको नज़र आ जाएगा. तो थैंक यू वेरी मच.